चिंटू बस हो गया, अब वर्कशीट्स भी कर लो स्कूल के। चिंटू पिछले एक घंटे से बोल रही हूँ, बस हो गया अब। Two hours later. अब पिज्जा विज्जा नहीं है, जो है वही खा लो चिंटू। Damn, that was scary. And I want you to know this video is not a funny video. You need to understand there are kids who needs help. There are so many kids who are hyperactive and have anger issues and anxiety. But you know what their parents do? They hit them, they beat, they shout at them. There is so much of frustration. Not realizing they are only losing upon that trust that they need to actually build. There are some easy techniques by which they can actually calm their kids down. So this video will talk about some simple techniques and art therapy which can be easily performed at home to calm the kids down and make sure they enjoy all the routine work. Also, there's a challenge coming up, the first challenge on this channel. So stay tuned to know what the challenge is all about and do you have that guts to take up the challenge? To begin with, the first thing that you can do is scribble. Yes, just keep scribbling. Take a blank paper या pen या marker ले लो और उस पर सिर्फ scribble करते जाओ। मैं तो वही करती हूँ, सारा frustration उतर जाता है, by God। और फिर अगर और काम करना है खुद को तो कलर लेके उसको कलर करते रहो। इट फील्स अमेजिंग, यू मस्ट हैव सीन किड्स डूइंग दैट, यू नो, जस्ट स्क्रिबलिंग। हाय, सो आई एम वेरी फ्रस्ट्रेटेड, या आई डू नॉट लाइक माय मामा स्क्रीमिंग एट मी, आई एम सो ओल्ड बट स्टिल शी वांट्स टू स्क्रीम एट मी, टेल मी थिंग्स व्हिच आर नॉट राइट। आई नो एज गैप, यू नो, क्या करे, मेरी लाइफ को क्या जाने मेरी मम्मी। And I'm so frustrated. Sheets करूँ, ये करूँ, मैं पढ़ूँ, नहीं मन कर रहा, मेरा इंटरेस्ट नहीं है। Number two, tear those pages. Any rough pages that you have got, just tear it. कितना मजा आता है, I can't tell you. This is also a technique to calm kids down. ये नहीं है कि उनको अपने books दे दो या notes दे दो, but certain pages जो कि discarded है, जो use में नहीं है, just give them, let them tear. This will surely help to relax them. सारी energy paper पे बाहर आ रही है, you know, they are not harming anyone, and thus they are really feeling relaxed. I guess even you should try. The next thing what you can try is to draw cartoons. अब cartoons का मतलब ये नहीं है कि बहुत मस्त वाले artist वाले cartoons draw करने हैं, you know, वो बच्चे draw करते हैं stick वाले diagrams, you know, with all the stories कि ये इधर जा रहा है, वो उधर से आ रहा है। Simple वैसे कोई भी diagrams draw करो, cartoons draw करो, but try to make up a story, you know. अगर आप किसी को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हो तो एक स्टिक वाला इंसान बनाओ विथ ऑल द थॉट्स कि हाय वेयर आर यू, आई एम मिसिंग। वैसे मैं अपने स्कूल को बहुत मिस कर रही हूँ, यू नो, रोज़ वो बच्चे, उनकी चहल पहल, बातें करना, मिस मिस मिस, टीचर टीचर टीचर, इतना। द नेक्स्ट थिंग टू ट्राई इज मंडाला आर्ट। इन संस्कृत द वर्ड मंडाला मीन्स सर्कल। दिस इज हाउ मंडाला आर्ट लुक्स लाइक। देर आर मेनी एडवांटेजेस ऑफ मंडाला आर्ट। It is a representation of universe, or internally as a guide for several practices, is actually also used in meditation, wherein looking at the mandala art, you would surely feel calm. All the frustration and anger tends to go away. The next thing that comes under art therapy is to draw anything with your dominant hand and non-dominant hand. मतलब आप एक साइड ऑफ द पेज पे आपका जो भी डोमिनेंट हैंड होगा, राइट हैंडेड हो तो राइट हैंड होगा, लेफ्ट हैंडेड हो तो लेफ्ट हैंड होगा, उससे कोई भी डायग्राम करना ड्रॉ, और फिर उस पेपर को फ्लिप करना और आपके नॉन डोमिनेंट हैंड से कोई भी डायग्राम ड्रॉ करना। जैसे कि आप देख रहे हो, मैं एक सिंपल सा डायग्राम ड्रॉ कर रही हूँ, यू नो, वो जो बचपन में हम ड्रॉ करते थे, घर, फिर माउंटेन्स, छोटी सी नदी, क्लाउड्स, बर्ड्स फ्लाइंग, किसी किसी के यहाँ पे गार्डन भी होता था साइड में। तो कोई भी ऐसे बेसिक डायग्राम ड्रॉ करना इज़ वेरी एसेंशियल। वैसे
जब फ्रस्ट्रेटेड होते हो, स्ट्रेस होता है, तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत काम करने में हेल्प करती है। द नेक्स्ट थिंग टू ट्राई इज कॉल्ड डी स्ट्रेस ड्रॉइंग्स। ये एक्चुअली 3D डायग्राम्स के अंडर आता है, लेकिन बहुत डी स्ट्रेस करने में हेल्प करता है। चैलेंज टाइम। हाँ, अभी आता है चैलेंज टाइम। थोड़ी सी एक्साइटेड हूँ मैं, बिकॉज हमारे चैनल का ये फर्स्ट चैलेंज है। तो चैलेंज कुछ इस तरीके से है, आपको जो मैंने अभी डी स्ट्रेस वाली डायग्राम दिखाई ड्रॉ करके, आपको वो सेम डायग्राम ड्रॉ करना है, और यू कैन यूज़ योर ओन क्रिएटिविटी, आप कोई और डिज़ाइंस भी चूज कर सकते हो। पर आपको करना क्या है, वंस यू आर डन विद ड्रॉइंग दैट 3D डायग्राम, आपको इस चैनल के इस वीडियो को थम्स अप देना है, सब्सक्राइब करना है, बेल नोटिफिकेशन प्रेस करनी है इफ़ यू हैवंट, और जाके अपने इंस्टाग्राम हैंडल पे वो डायग्राम को अपलोड करना है। बट यू विल गो टू डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो, देयर यू विल सी माय इंस्टाग्राम हैंडल। आपको मुझे टैग करना है आपके डायग्राम में, और हैशटैग यूज करना है डी स्ट्रेस विद स्नेहा। नाउ दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, अगर हैशटैग नहीं होगा तो आई मे नॉट कम अक्रॉस ऑल द डायग्राम, सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज़ यूज द हैशटैग डी स्ट्रेस विद स्नेहा। वो हैशटैग भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है मैंने। विनर इज गोइंग टू विन अ कैश प्राइस ऑफ 500 rupees। Yes, but more than the price, I feel it should be more about the challenge, you know, taking up the challenge and doing stuff. So please go, start with your challenge. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, और सब्सक्राइब का ऑप्शन भी है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है। फ्री है बॉस, आप ऐसे ही देख के चले जाते हो, नॉट फेयर, सब्सक्राइब। एंड ऑल्सो लेट मी नो योर फीडबैक इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो, आई नो योर फीडबैक इज़ वेरी वेरी एसेंशियल टू मी। Please stay safe, everyone. Until next time, see ya.